यहाँ पे जो माइक चल रहा है उसकी कोई सीमा है वॉल्यूम की, जो सरकार ने तय की है, उससे आगे और सुनते रहिए जो कुछ यहाँ पे चल रहा है। बहुत अच्छे, धन्यवाद। तो इसी को मैं आगे जो सरकार के बारे में बात चल रही। रेलवे के कर्मचारी हमेशा अपने कंधे में वजन ढोने के बावजूद भी बीजेपी सरकार कहीं कहती है हम रेलवे को कर्मचारियों को साथ लेकर चलते हैं। हमारे साथ कुछ लोग जुड़े हुए, उनसे बात कर रहे हैं जो रेलवे के लोग हैं और कहाँ देख रहे हैं जो आप लोगों की जो मेहनत होती है कहीं ना कहीं रंग नहीं ला रही है, और किस तरह से आप लोग को पूरी तनख्वाह भी नहीं मिलती, किस तरह से अपने बच्चे पालते हैं। सर ऐसा है कि हम लोग लाइसेंस पोर्टर कुली हैं और मैं मध्य प्रदेश बीना से हूँ और यहाँ पे ग्रुप डी डिमांड के लिए आया हूँ और लगातार जो सरकार के समकक्ष हम लोग हर साल डिमांड रखते आ रहे हैं कि हमें ग्रुप डी का दर्जा दिया जाए। इसी के एवज में अभी जो एक महत्वपूर्ण जो योजना जो सरकार कहती है कि हमें इस चीज़ की जानकारी नहीं है, तो शायद ये किसी यूनियन ने ऐसा किया हो कि अभी आज वर्तमान में शीतकालीन जो सत्र चल रहा है तो हमारी यूनियन से भारत के 545 जो एमपीज हैं सबको बाकायदा रजिस्ट्री डाक द्वारा हमारी मांग से हम लोगों ने अवगत करा दिया गया है कि आप हमारी बात संसद में उठाइए और हमारी बात रखिए। अगर हमारी डिमांडेशन नहीं मानी जाती है, गुजरात तक पूरे भारत देश में है जो कि यात्रियों का सामान उठाते हैं, हमें कोई पेमेंट नहीं दी जाती है। जो यात्री हम लोग को पैसा देता है, जो सामान देता है, उसी से हम अपना घर का भरण पोषण करते हैं। लेकिन आज जैसे लिफ्ट, एक्सीलेटर, फुट ब्रिज, ट्रॉली बैग, कई ऐसी सुविधाएं आ गई हैं जो कि कुली सिर्फ आज एक इंक्वायरी बनकर रह गया है। और इसी एवज में लगातार पिछले 7-8 सालों से हम लोग डिमांडेशन करते आ रहे हैं और पहले हमें राजनीतिक जो पार्टियां थी उन्होंने भी हमारा उपयोग किया कि हम आपकी बात रखेंगे, लेकिन अपना चुनावी मुद्दा निकालने के बाद हम लोगों को अलग कर दिया। आज हम अपनी यूनियन के माध्यम से सरकार को ये बताना चाहते हैं और आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, कि हमें ग्रुप डी का दर्जा दिया जाए, क्योंकि हम लोग बहुत भुखमरी की कगार पे आ चुके हैं। मैं राकेश यादव, लाल वर्दी कुली यूनियन राष्ट्रीय सचिव। लगातार देखा जा रहा है पार्लियामेंट भी स्टार्ट हो चुका है। पार्लियामेंट में इनकी मांग ये है कि ये सदन में मांग रखी जाए। कुलियों को देखा जा रहा है जो मेहनत करते हैं, लगातार उन पे कंधों में वजन रहता है, उनके बच्चे किस तरह से पालते हैं। हमारे से कुछ और व्यक्ति जुड़े हुए हैं, उनसे हम बात कर रहे हैं। जो आज आप लोग आए हो और देखा जाए पार्लियामेंट भी चल रहा है, हमेशा पार्टी आती है और आप लोगों को सिर्फ दिलासा देके पीछे हट जाती है। सर पहले तो ये बात है कि जो रेलवे कुली है उसका आज़ादी के बाद भी और आज़ादी के पहले भी शोषण ही हुआ है और आज दिन तक हमारे 3-3, 4-4 पीढ़ियां ये काम करते कुली का गुजर गई हैं और आगे उनका जो बच्चा है वो भी कुली बन रहा है। लेकिन आज आधुनिकता के कारण स्टेशनों पर इतना ज़्यादा तरक्की हुई है, एक्सीलेटर लग गया है, व्हील चेयर हो गई है और बहुत सारी फैसिलिटियां रेलवे इनको दे रही है। एक फैसिलिटी देने के बाद कुली का काम उतना ही डाउन होता जा रहा है। आज कोई यात्री कुली करके राजी नहीं है, कोई तैयार नहीं है कुली करने के लिए, क्योंकि एक छोटा बच्चा भी 20 किलो वजन का व्हील वाला टैची लेके खुद जा रहा है। एक्सीलेटर लग गए हैं, कोच डिस्प्ले लग गई है, वाईफाई फ्री हो गया है। एक फैसिलिटी जैसे जैसे सरकार दे रही है वैसे वैसे कुली का जो काम है वो बिल्कुल निचले स्तर पर जा रहा है। आज कुली भूखमरी की कगार पर है और हम रेलवे से पिछले 5-7 सालों से लगातार ये डिमांड कर रहे हैं कि अगर बेरोजगारी कुली की बढ़ रही है तो ये बेरोजगारी को कम करके कुली को ग्रुप डी में शामिल कर लिया जाए। तो इसी बात के लिए हम आज यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं कि ये सरकार जिसका अब पतन होने जा रहा है और नींव जल चुकी है और 3 जो हमारे यहाँ पर प्रांत थे उनमें ये सरकार गिर चुकी है और हम सरकार को आज आगाह करने आए हैं कि अगर इस बजट में हमारे को हमारा हक नहीं मिला तो 2019 का जो आने वाला इलेक्शन है उसमें ये सरकार को मुंह की खानी पड़ेगी और गरीब की बददुआ इनको जरूर लगेगी। ये कह रहे हैं 2019 के चुनाव रहेंगे, कहीं ना कहीं लगता है भाजपा से लोग नाराज कहते हैं, कहीं देखा जा रहा है बड़े लोग भी नाराज होते हैं, छोटे लोग भी नाराज आ रहे हैं और यहाँ हमारे साथ कुली लोग भी जुड़े हुए, वो भी इनको नाराज कर रहे हैं। कैमरामैन वेद प्रकार के साथ दीपक कुमार, दिल्ली पॉलिटिकल, दिल्ली। बोलो
जोर से बोलो, अरे मर के लेंगे, अरे लड़के लेंगे, अरे प्यारी प्यारी, अरे प्यारी प्यारी, प्यारी प्यारी, अरे हक है हमारी, अरे गरीबी से, अरे युवा बोले, अरे चूली बोले, अरे छात्र बोले, अरे बेटी बोले, अरे गरीब बोले, अरे मिलकर बोलो, अरे लेकर रहेंगे, अरे मर के लेंगे, अरे लड़के लेंगे, कुली एकता जिंदाबाद, जिंदाबाद।